अस्सलामुअलैकुम, मैं वकार अहमद शेख। आज तकरीबन 4 दिन की शदीद तरीन गर्मी के बाद आज माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त बाराने रहमत हो रही है और हम बारिश में इंजॉय कर रहे हैं। और तलहा के साथ मैं फ़ुटबॉल खेल रहा हूँ। तो ये वो अजान जो है वो नहीं आ रहे बारिश में, तो मैं और तलहा फ़ुटबॉल खेल रहे हैं। तो आए हम फ़ुटबॉल खेलते हैं। मैं गोल करने लगा हूँ। रेडी स्टेडी गो। गोल नहीं हुआ। क्यों? कोई बात नहीं। चले चले, आप गोलकीपर बने। मेरी एक और बारी है ना। मेरी एक और बारी आई। चलो स्टॉप करो। क्यों, क्या हुआ? बारिश में नहाने बस। और तलहा डर गए। और ये सारे बच्चे और ये हमें अफान ने और अयान ने आज फिर ज्वाइन कर लिया है। तलहा बच्चे माशाल्लाह से बहुत खुश हो रहे हैं जी बारिश में। गोल हो गया। और मैं गोलकीपर बना हुआ हूँ और अभी अफान गोल करेगा। इधर लेकर आओ, इधर लेकर आओ। इधर ये गोल। नहीं हुआ गोल। ये वाला गोल है। तला को भी पानी में लेकर आओ ना जरा। तला को भी पानी में लेकर आओ। वो ऐसे नहीं, ऐसे खड़ा कर दो इसको। चलो आ जाओ इधर। आप भी इसको धक्का दो। आप भी धक्का दो। ओए